मेरी तरफ हो जाओ, घूम जाओ। सीधे अब देखो गर्दन का पेन कैसा है। अभी उन्होंने भी किया नहीं, मैं तो DOCD का स्टार्ट किया। बाहर से आने के बाद कैसा है? जो बाहर से आए थे उतने में जो पेन था, वैसे कुछ कोई पता लगा अच्छा दर्द ही नहीं है ना, इसलिए पता नहीं लग रहा। ठीक है, दर्द मेरे को यहाँ होता है ऊपर ना। हाँ ये अभी फिलहाल तो नहीं है ना? है ना कितना है अभी? फर्क कोई नहीं है। ठीक है, ज़्यादा ट्रीटमेंट चाहिए। ठीक है, लेट जाओ, लेट जाओ। इससे हाँ, इस साइड ही।